दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि क्या होगा अगर हम छींक को रोके या उसको बंद करने की कोशिश करें? तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि छींक हमारे शरीर से 160 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से रिलीज होती है और आप इस चीज का अंदाजा लगा लो कि अगर इतनी स्पीड से कोई चीज आ रही हो और उसको एकदम से रोका जाए तो वो कितना खतरनाक हो सकता है। और एक बात ये भी है कि जब आप अपने छींक को रोकने की कोशिश करते हैं तो उससे आपके आंख, कान और लंग्स पे 24 टाइम्स ज्यादा प्रेशर लगता है, जो कि आपके कान के पर्दे को भी फाड़ सकता है। तो इसीलिए छींक को नहीं रोकना चाहिए। तो दोस्तों ऐसी अमेजिंग वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना।